हेलो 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 भाई। तो हमने अपना गेमिंग पीसी बिल्ड करवा लिया है। तो गाइस चलिए हम दिखाते हैं अपने गेमिंग पीसी में क्या क्या चीज़ मैंने अपना लगवाया है और कितने में हमारा गेमिंग पीसी तैयार हुआ है। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है गाइस मेरा कुछ गेमिंग माउस एंड डी स्पोर्ट का, ये है माउस पाउड और ये कीबोर्ड है एंड डी स्पोर्ट का। ये है मेरा प्यारा सा कैबिनेट जो मैंने टेक 57 से मंगवाया था और इसमें मैंने ये ग्राफिक कार्ड लगाया है GeForce RTX का और एक में कूलर भी है और 3 RGB फैन लगा हुआ है। नमस्ते नमस्ते। ये मॉनिटर तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? इसमें बैठ के गेम खेलता हूँ। तो भाई आज से हम लोग गेम स्टार्ट करने वाले हैं। ये रहा, हमने 2 गेम परचेज कर रखा है। एक ये फॉलवर्ड माइक सेव करने के बाद बंद हो जाता है, चालू हो जाता है और इसका कलर भी ऑटोमेटिक चेंज होता है। ये मेरा गेमिंग कीबोर्ड जो कि गंदा